વૃદ્ધના આધાર કાર્ડ અને પાન કાર્ડ સાથે છેડા કરી કરોડો પડાવ્યા અઠવા પોલીસે બે લોકોની અટકાયત કરી કાર્યવાહી હાથ ધરી સોમનાથના અકબર મીયાની સુરતના પીયુષા વોન્ટેડ જાહેર સુરત શહેરના વેચાણ ખાતે આવેલ એક જમીન પ્રકરણમાં બે આરોપીઓની અઠવા પોલીસ દ્વારા ધરપકડ કરવામાં આવી છે આરોપીઓ દ્વારા બોત્તેર વર્ષીય વૃદ્ધ એક કુરુષ પટેલની જમીન કૃષ્પટેલ નાશ બનાવતી દસ્તાવેજો ઉભા કરી અને વ્યક્તિને વેચી આશરે સાડા કરોડ રૂપિયા

પટેલના આધાર કાર્ડ અને પાન કાર્ડ સાથે રૂપિયા જમીનના નામે પડાવી લીધા હતા જો કેવી રીતે અને આ બાબતે ગંધાવતા તેમને તાત્કાલિક ધોરણે કાર્યવાહી કરી આરોપીઓ વિરુદ્ધ ફરિયાદ નોંધાવી હતી જેમાંથી મુકેશ અને જાકીર નામના બે આરોપીઓ અથવા પોલીસે ઝડપી પાડ્યા છે જ્યારે અકબર નિયા અને પુયુશાની ધરપકડ કરવા ચક્રોગતિમાન કર્યા છે આ તુર્કીમાં બે આરોપીઓ મૂળ ગીર સોમનાથના છે ત્યાં જ્યારે અન્ય બે વ્યક્તિઓ સુરત ખાતે રહે છે જેમાંથી ગીર સોમનાથના ઝાકીર અને સુરતના મુકેશની ધરપકડ કરી લેવામાં આવી છે બીજી તરફ અકબર મિયા અને સુરતના પિયુષ શાહને ફોટો શેર કરવામાં આવ્યા છે કિસ તરહ સે જમીન કા ગોટાલા જમીન કેટની ગાવો જમીન ઓર કિસ તરહ દસ્તાવેજ કરવાને જા રહે હે કેસે પોલીસ ये भेसान गांव की एक चालीस बीका जमीन है जो एक पारसी बाबा की जमीन है और उन्होंने एक वांदा अर्जी दी हुई थी सब रजिस्ट्रार में कि इस जमीन का कोई दस्तावेज कराने आए तो ये मेरा मोबाइल नंबर है ये मेरा एड्रेस है मुझे जान किया जाए तो सब रजिस्ट्रार के पास से उस जमीन का दस्तावेज कराने के लिए पहुंचा तो उसने वांदा अर्जी को देखा और सब रजिस्ट्रार ने एक्टिवली उनको फोन किया फोन किया तब पता लगा कि ये जो दस्तावेज करवाने के लिए आए हैं ये वो लोग नहीं है जिनकी वास्तव में वो जमीन है तो उन्होंने पुलिस को जान किया तो वहां पे उस समय एक आदमी जो जमीन के मूल मालिक के बिहाग पे जमीन का दस्तावेज करवाने आया था उसका नाम जाकिर हुसैन है और ये वेराव गिर सोमनाथ का रहने वाला है वो मौके पर पकड़ा गया दूसरा जो जमीन का दलाल था मुकेश मेन्दपरा ये सर थाना एरिया में जमीन की दलाली का काम करता है वो मौके पे था वो पकड़ा गया और दूसरे दो लोग साथ में थे एक पीयूष शाह और एक अकबर करके अकबर गिर सोमनाथ का रहने वाला है ये दोनों वहां से पुलिस के आने से पहले भाग गए तो दो लोगों को अरेस्ट किया गया है और पूछताछ में सामने आया कि इन लोगों ने कई दिन से आ, मार्च अप्रैल से ये लोग उस ज़मीन को देख रहे थे कि किस तरह से इसका दस्तावेज करवाया जाए पहले उन्होंने फेक डॉक्यूमेंट बनाए पहले उन्होंने आदमी ढूंढा कि जो जमीन का मूल मालिक है उसमें मिलती जुलती शकल का कोई आदमी चाहिए तो प्रारंभिक पूछताछ में सामने आया कि अकबर ने इसमें मदद किया कि ये आदमी एक वेरावल में है जिसकी शकल उससे थोड़ी मिलती है तो उस आदमी को उन्होंने यहाँ पे बुलाया उसके नाम से आरबीएल बैंक में पहले अकाउंट खुलवाया जमीन के मूल मालिक के नाम पे और आधार कार्ड पैन कार्ड और वोटर आई ये तीनों फेक डॉक्यूमेंट बनाए जो अभी प्रारंभिक पूछताछ में इतना सामने आया कि वो अकबर ने बनवा के दिए पहला खाता इन्होंने आर में खुलवाया वो अकाउंट खुलवा के उन्होंने सूरत में ही जमीन एक दूसरी पार्टी को बेची थी उनसे पेमेंट भी ले लिया था पर किसी कारण से वो सौदा कैंसिल हो गया तो बाद में वो पैसा इन लोगों ने वापस कर दिया और अभी एक दूसरी पार्टी के साथ बात की और दूसरा अकाउंट खुलवाया उसके लिए एक्सिस बैंक में तो दो बैंकों में फोर्ज डॉक्यूमेंट के आधार पर उन्होंने अकाउंट खुलवाया और अभी करीब तीन करोड़ से ज़्यादा का अमाउंट तीन करोड़ इकतालीस लाख रुपए के आसपास वो पार्टी से उन्होंने अपने अकाउंट में रिसीव भी कर लिया उसके बाद वो दस्तावेज चौदह बीघा जमीन का भी दस्तावेज़ कराने जा रहे थे तो सब रजिस्ट्रार के यहाँ पहुँचे तो सब रजिस्ट्रार की तत्परता से ये मामला पुलिस के पास पहुँचा और अभी इसमें इन्वेस्टिगेशन चल रहा है टोटल आ... तो जो जमीन है सर कितनी तो कीमत की और जो मूल मालिक है उसे किस तरह पता चला और जो उसका जो नाम के दूसरा बंदा बना उसका नाम क्या था ये टोटल चालीस बीघा जमीन है उसमें से चौदह बीघा का अभी सौदा हो रहा था और जमीन के मूल मालिक हैं वो पारसी हैं बुजुर्ग हैं उनका उन्होंने वादा अर्जी दी हुई थी इसलिए सब रजिस्ट्रार ने उनको कॉल किया और इस वजह से ये पूरा मैटर जो है वो सामने आया अभी दूसरे और पहलुओं की हम जांच कर रहे हैं कि बैंक अकाउंट खुलवाने में उसमें पैसा डिपोजिट करने में किसी आदमी कि की भूमिका है या नेग्लिजेंस की वजह से हुआ है या किसी का इंटेंशनल था इसकी भी जाँच कर रहे हैं और वहाँ से इसको लाने में जाकिर को या ये फर्जी डॉक्यूमेंट बनवाने में और कोई लोग अगर उनकी भी संलिप्तता है तो उनकी भी हम तपाश कर रहे हैं जमीन के के मूल मूल मालिक मालिक जो जो है है उनका नाम नाम किस बंदे ने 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 धारण धारण किया जाकिर जाकिर ने. जाकिर कई दिन से वो नाम करके और वो खुद को माइंड में भी मेकअप कर रहा था कि मैं जो जमीन का मूल मालिक हूँ उसी तरह से बिहेव करना उसके से रिलेटेड ही जवाब देना उसको थोड़ा होमवर्क कराया गया था इन लोगों के द्वारा क्या कीमत थी जमीन की टोटल चालीसवी पूरे जमीन की है सौदे का उनका स्टेटमेंट लेंगे पर चालीसवी का जमीन है, है, है भेसान गाँव में और उन्होंने तीन लाख इकतालीस हजार रूपए एडवांस पेमेंट किया था उसके अकाउंट में जो कि जमीन के मूल मालिक के नाम से जो फर्जी अकाउंट खुलवा था उसमें उन्होंने ट्रांसफर भी कर दिया था एडवांस के तौर पर टोटल की चालीस बीघा होता तो है तो अभी, अभी तक चार लोगों को हमने एफ आई आर में नाम लिखा है उसमें से दो अरेस्ट कर लिए हैं बाकी हम तपास कर रहे हैं कि और कितने लोगों के इसमें मिली भगत हो सकती है तो उन सब एंगल पे जांच की जा रही है और अलग अलग टीम हमारी बनाई गई है इसमें तो जैसे ही इसमें प्रोग्रेस होती है जो जो आदमियों का कुछ भी इन्वॉल्वमेंट मिलता है तो आपको इन्फॉर्म करेंट फर्जी हाँ उनकी भी पूछताछ होगी उनसे कुछ अभी रिपोर्ट हमने मांगी है और अगर जरूरत पड़ी तो बैंक के अधिकारियों को बुला के पूछताछ करें